आपके फोन में कोई भी कॉल कर रहा है लेकिन बार बार आपका फोन में कॉल आता है, लेकिन जब कॉल आता है आपका फोन तब आवाज नहीं देता है। आपके साथ ऐसा होते होंगे। अगर आपके साथ ऐसा हुआ है या कभी भी हो सकता है, क्योंकि इसका कुछ सेटिंग आपके बच्चे या किसी को मोबाइल देते हो वो सेटिंग गड़बड़ कर देते हैं, ठीक है। उस टाइम जो है आपका फोन में ये प्रॉब्लम होता है। अगर आपका फोन में कभी कभी ये प्रॉब्लम हो रहा है, फोन आ रहा है लेकिन आवाज नहीं दे रहा है, तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। और हाँ, आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हो। इस वीडियो से आप सीख पाओगे कि अगर आपका फोन में आवाज नहीं दे रहा है, फोन में वॉल्यूम कम हो जाता है बार बार, तो इसका सॉल्यूशन क्या है। तो इस वीडियो को ध्यान से देखना। तो दोस्तों, आपको फिर से स्वागत करता हूं आपका ही सर्व सरल ऐप्स की दुनिया में। दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई आसिफ। तो बिना डर के चलो देखते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो दोस्तों, अभी मेरे हाथ में दो फोन देख रहे हो। मैं इस फोन से दूसरे फोन में कॉल किया, लेकिन यहाँ पे जो फोन आया है ना, देखो कोई भी आवाज नहीं बज रहा है फोन। आपके फ़ोन में भी शायद कभी कभी ऐसे होते होंगे कि आपका फ़ोन में कॉल आता है लेकिन फ़ोन आवाज़ नहीं देता है। अगर आपके फ़ोन में ये हो रहा है या कभी भी हुआ है तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। आपको कभी भी फ्यूचर में ये प्रॉब्लम नहीं आएगा। जैसे कि देख पा रहे हो, मेरी गर्लफ्रेंड ने मुझे फ़ोन किया और उसकी पास फोटो आ रहा है, फ़ोन आ रहा है, लेकिन इस तरह से अगर आपका पॉकेट में फ़ोन रहेगा तो कोई भी फ़ोन करेगा तो इमरजेंसी पे आपको पता नहीं चलेगा। तो अभी मैं फ़ोन को कट कर देता हूँ। तो ये वीडियो दोस्तों सिर्फ आपके लिए है। तो दोस्तों, ये वीडियो को आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट करता हूँ, जो वीडियो देख रहे हो ना, आपको बस दोस्तों इसी खुशी में पहले वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके इसके साथ जो बेल है, ये ऑल बेल पे आपको दबा के रख देना है। और इसके साथ साथ नीचे जो कमेंट बॉक्स आएगा, ऐड ए कमेंट बॉक्स में, यहाँ पे एक प्यारा सा कमेंट कर देना, नाइस वीडियो, गुड वीडियो। दोस्तों, ये सब्सक्राइब और ऑल वाला बेल दबाना बिल्कुल फ्री है, कोई भी पैसा नहीं जाता है। इसका फायदा ये है, जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो उसके बाद आपको ये प्रोसेस क्या है, ध्यान से देखो। जैसे मैं इस फोन से इस फोन में कॉल किया था और फोन आया था, बिल्कुल आवाज नहीं दे रहा था। तो सबसे पहले इसके लिए आपका फोन में ऐसा क्यों हो रहा है, जो मिस कॉल आता है, बार बार मिस कॉल आता है लेकिन फोन जब आता है आपको पता नहीं चलता है। तो अगर आपके फोन में भी ऐसा आ रहा है तो आपको करना क्या होगा, सबसे पहले जो आपका फोन है, फोन का ऊपर जो ये इसको नोटिफिकेशन पैनल बोलते हैं, नोटिफिकेशन बार। तो नोटिफिकेशन बार में अगर आपको आपके फोन में इस तरह का चांद का ऑप्शन आ रहा है, जैसे ये मेरा फोन है, फोन का नोटिफिकेशन बार में इस तरह से चांद का ऑप्शन आया, लेकिन इस फोन में देखता हूं, इस फोन में देखो, इस फोन में कोई भी इस तरह का चांद का ऑप्शन नहीं है, लेकिन इस फोन में मेरा चांद का ऑप्शन है। और अगर आपके फ़ोन में इस तरह का चांद का ऑप्शन है तो आपका फ़ोन में फ़ोन आएगा लेकिन आपका फ़ोन आवाज़ नहीं देगा। और उसके साथ साथ चांद के साथ साथ अगर ये घंटे ऑप्शन आएगा, घंटे के साइड में इस तरफ से घंटे वाला ऑप्शन आएगा, तब भी आपका फ़ोन में आवाज़ नहीं देगा। तो आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको ये ठीक करने के लिए आपका फ़ोन का सेटिंग में जाना होगा। और सेटिंग में जाने के बाद हर एंड्रॉयड फ़ोन में एक सेटिंग मिलता है, जिस सेटिंग का नाम है साउंड एंड वाइब्रेशन करके। ये देखो, इसी साउंड एंड वाइब्रेशन में आपको क्लिक करना होगा। कर देने के बाद सबसे पहले इस तरह से आएगा तो आपको नीचे आ जाना होगा। नीचे आ जाने के बाद सबसे पहले रहेगा यहाँ पे साउंड ऑप्शन, साइलेंट मोड। अगर आपका बच्चे या घर पे आप मोबाइल देते हो किसी को, वो मोबाइल लेके ऐसे उल्टा वल्टा कर देते हैं, तो आपको करना क्या होगा, ये जो साइलेंट मोड है इसको ऑफ करके रखना होगा। इसका मतलब है कि यहाँ से देखो, एक गायब हो गया, जो घंटे का ऑप्शन था वो गायब हो गया, लेकिन यहाँ पे अभी तक चांद का ऑप्शन है। और ये चांद का ऑप्शन जब तक रहेगा तब तक भी आवाज़ नहीं देगा। तो इसीलिए ये चांद का ऑप्शन को हटाने के लिए एक ऑप्शन लेता है जिसका नाम होगा डो नॉट डिस्टर्ब। देखो, डो नॉट डिस्टर्ब, तो ये इसमें आपको क्लिक कर देना होगा। इसमें क्लिक कर देने के बाद ये डो नॉट डिस्टर्ब जो है ये ऑन होगा, इसीलिए ये चांद का ऑप्शन आया है। तो इसको बस यहाँ से ऑफ कर देना होगा। जैसे ही ऑफ कर दोगे, ऑफ कर देने के साथ साथ यहाँ पे ये जो चांद का ऑप्शन है ये गायब हो जाएगा। और हो जाने के बाद आपको फिर बैक आ जाना है, फिर ऊपर आ जाना है। और जो रिंगटोन का ऑप्शन है, शायद कभी कभी ये रिंगटोन नीचे आ जाता है, पूरा काम आ जाता है, इसीलिए होता है। तो रिंगटोन को आपको फुल कर देना है, ठीक है। ये रिंगटोन को फुल कर देने के बाद आपके पास आपका जो भी प्रॉब्लम है ठीक हो जाएगा। अभी मैं लाइव दिखाता हूँ, बस इतना ही करना है। कर देने के बाद अभी मैं इस फ़ोन से फिर से दोबारा इस फ़ोन में कॉल लगाता हूँ। जैसे कॉल लगाया, पहली बार जो कॉल लगाया था कोई भी आवाज़ नहीं आ रहा था। ये देखो, फ़ोन आ गया और आवाज़ दे रहा है। ये देखो जो भी फ़ोन आया है ये आवाज़ दे रहा है, ठीक है। और अभी मुझे पता चलेगा हाँ उसने फ़ोन किया, ठीक है। तो इसी तरफ से दोस्तों ये सेटिंग कर लो, आज के बाद आपका ये प्रॉब्लम कभी भी नहीं होगा। तो दोस्तों, जैसे कि अभी मैंने आपको लाइव टू लाइव दिखाया, बिल्कुल इसी तरह से आपके फोन में अगर आवाज नहीं आ रहा था तो ये सेटिंग को कर लो। और ये सेटिंग करने के बाद आपके फोन में ऐसे कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, जैसे कि मैंने आपको लाइव दिखाया। तो अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया और वीडियो से थोड़ा भी हेल्पफुल लगा तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना और हो सके तो इस वीडियो को आगे तक सबको शेयर कर देना। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे दोस्तों आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहो, जय हिंद।